सुबह सुबह चिड़ियों की आवाज़ कितनी अच्छी लगती है ना। आज से कुछ 15-20 साल पहले तक तो स्पैरो यानी कि गौरैया हमारे घरों में बहुत मिलती थी। कभी रोशनदान के ऊपर, कभी कूलर के ऊपर, कभी स्विच बोर्ड्स के ऊपर इनके घोंसले होते थे। लेकिन अब इनका मिलना बहुत मुश्किल है। स्पेशली हाई राइज सोसाइटीज़ में इनका दिखना बहुत मुश्किल है। बर्ड्स देखने में अच्छी लगती हैं, इनकी आवाज़ अच्छी लगती है, लेकिन इनका गार्डनिंग में भी एक बहुत बड़ा रोल होता है। ये प्लांट्स में पॉलिनेशन करती हैं और जितने भी हार्मफुल इंसेक्ट्स हैं उनको भी खाती हैं। गर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं और जब धूप बहुत तेज़ होती है तो बहुत से लोग अपने घरों में चिड़ियों के लिए पानी और दाना रखते हैं। ये एक बहुत अच्छी प्रैक्टिस है। मैं भी ऐसा ही कुछ करने जा रही थी, लेकिन मैंने सोचा कि इस बार कुछ डिफरेंट करते हैं। मैंने सोचा कि पानी के साथ साथ चिड़ियों को एक छोटा सा एनवायरनमेंट क्रिएट करके देते हैं, उनके लिए एक मिनी गार्डन बनाते हैं। इससे क्या होगा, चिड़ियाँ आएंगी, पानी पिएंगी, उस पानी में नहाएंगी, पेड़ों के पास बैठेंगी और बार बार आएंगी। इससे उनको तो अच्छा लगेगा, हमें भी अच्छा लगेगा, क्योंकि हमारे गार्डन में 4 चांद लग जाएंगे। तो आज मैं एक मिनी गार्डन बनाऊंगी, उसमें मैं डिफरेंट वैरायटी के कलरफुल प्लांट्स लगाऊंगी और बर्ड्स के लिए पानी भी रखूंगी। अगर आपके पास बड़ा सा एरिया है तो आप बिल्कुल बना सकते हो, लेकिन अगर कोई छोटा सा एरिया है, छोटी सी बैल्कनी है, तो भी आप इसको बना सकते हो। अगर आपके यहाँ अच्छी धूप आती है या धूप नहीं आती है, धूप कम आती है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप ये मिनी गार्डन हर हाल पे अपने घर पे हर सिचुएशन में बना सकते हो। सो लेट्स स्टार्ट। ये मेरा रेक्टेंगुलर पॉट मेरे पास पहले से ही था। इसे किश्ती भी कहते हैं। तो इसे मैंने एक दिन पहले तैयार कर लिया है। मैंने सबसे पहले तो इसमें मिट्टी तैयार की है। मिट्टी मैंने कैसे तैयार की है, नॉर्मल गार्डन सॉइल ली है, उसे क्लीन किया है। जितनी मिट्टी थी लगभग उसका आधा मैंने कंपोस्ट डाला है, थोड़ी सी सैंड डाली है और थोड़ी सी नीम की खली डाली है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने एक दिन पहले थोड़ा सा पानी डाल दिया था। अभी मैं इसको लास्ट एक बार लूज कर रही हूँ, चेक कर रही हूँ, मतलब गुड़ाई कर रही हूँ। जेड प्लांट की कटिंग मैंने पहले ही लगा दी थी और जेड प्लांट के अलावा मेरे पास ऑरेंज पोर्टुला का है, येलो पोर्टुला का है, मैंने पर्पल कलर का सदाबहार भी खरीदा है। इन सब के अलावा एक बहुत ही स्पेशल चीज़ है मेरे पास और वो ये है मैरी ग्रास। इसे लगाने से मेरे गार्डन पूरा कंप्लीट हो जाएगा, बहुत ही यूनिक सा लुक देगा। पानी रखने के लिए मैंने क्ले की प्लेट ली है। क्ले की इसलिए ली है क्योंकि इसमें पानी ठंडा रहता है और ये बहुत ही क्लासिक सा लुक देता है। अगर आप क्ले का बर्तन नहीं रख सकते हो, मतलब मिट्टी का बर्तन नहीं रख सकते हो, तो आप प्लास्टिक का भी रख सकते हो। पॉट्स के नीचे जो प्लेट लगती है ना, आप वो भी रख सकते हो। वो नहीं है तो आप कोई भी स्टील का बर्तन रख सकते हो। लेकिन आप जिस भी बर्तन को ले रहे हो, एक चीज़ का ध्यान रखना कि वो बहुत गहरा नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब बर्ड्स आती हैं, पानी पीती हैं, तो वो नहाती भी हैं। कहीं ऐसा ना हो कि वो उस पानी में डूब जाए, इसलिए जो बर्तन है ना वो बहुत गहरा नहीं होना चाहिए। मैंने तो ये सारे प्लांट्स पहले से खरीद के रख लिए थे। अगर आप बाहर से नहीं ला सकते हो तो आपके घर में जो प्लांट्स हैं आप उनकी कटिंग लगा सकते हो। मनी प्लांट की कटिंग, जेड प्लांट की कटिंग, सिंगोनियम की कटिंग, इन सब की कटिंग लगा सकते हो। अगर आप कटिंग नहीं लगा सकते हो तो आपके घर में जो छोटे छोटे पॉट्स में प्लांट्स हैं ना, आप उन सबको एक साथ रीपॉट करके मिनी गार्डन में लगा दीजिए। लेकिन आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आपने जितने भी प्लांट्स लिए हैं उनमें वाटर की और सनलाइट की रिक्वायरमेंट सेम होनी चाहिए। मतलब जेड प्लांट के साथ आप टमाटर का पौधा मत लीजिएगा, क्योंकि जेड प्लांट को पानी कम चाहिए और टमाटर को पानी ज़्यादा चाहिए। तो मैंने जितने भी प्लांट्स लिए हैं, पोर्टुला का लिया है, विंग का लिया है और जेड प्लांट लिया है, इन सब को पानी काफ़ी कम चाहिए और धूप अच्छी चाहिए। तो चलिए इन सबको सेट करते हैं। मैं ये काम इवनिंग में कर रही हूँ, क्योंकि रीपॉटिंग हमेशा इवनिंग में करनी चाहिए। और क्या क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए रीपॉटिंग के लिए, उसके लिए आप मेरा रीपॉटिंग वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो के एंड में मैं रीपॉटिंग का लिंक लगा दूंगी, आप क्लिक करके देख सकते हो।
चूँकि ये प्लांट्स बहुत छोटे हैं तो मैं बहुत सावधानी से इनको रिपोर्ट कर रही हूँ। मैं नहीं चाहती हूँ कि इनकी कोई भी रूट डिस्टर्ब हो। मैं जब सॉइल में अपने हाथों से काम करती हूँ ना, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। माइंड को तो रिलैक्स मिलता ही है, साथ में सॉइल को टच करने के बाद ही पता चलता है कि उसका टेक्सचर कैसा है, ये बहुत ज़्यादा चिकनी मिट्टी तो नहीं है या इसमें बहुत ज़्यादा सैंड तो नहीं मिला है। ये प्लांट्स काफ़ी छोटे हैं और पॉट काफ़ी बड़ा है, तो आज जो प्लांट्स मैं अभी लगा रही हूँ लगभग 1-2 साल तक ये इसी पॉट में आराम से ग्रो करेंगे। ऑब्वियसली है कि जो ग्रास है ये बहुत तेज़ी से बढ़ेगी, तो इसकी मैं कटिंग करती रहूँगी, लेकिन बाकी प्लांट्स आराम से ग्रो करेंगे। मिडिल में मैं प्लेट रखूँगी, लेकिन इसके पहले मैं अब ग्रास को सेट करूँगी। ग्रास को मैं धीरे धीरे रूट से अलग कर रही हूँ। ये ऑरेंज पोर्टोलाका बहुत गड़बड़ कर रहा है, इसने बहुत टाइम लिया है मेरा। अब एक बहुत इम्पॉर्टेंट स्टेप है वाटरिंग। जब भी हम रीपॉट करते हैं प्लांट को तो पानी अच्छे से देना चाहिए। अब मैं इस प्लेट को रखने जा रही हूँ। प्लेट को मैंने एक दिन पहले ही धो के साफ़ करके तैयार करके रख लिया था। लास्ट में मैं कुछ स्टोन्स डाल रही हूँ, मेरे पास कलरफुल स्टोन थे। अगर आपके पास कुछ मिनिएचर्स वगैरह हैं तो आप वो भी लगा सकते हो। मेरा मिनी गार्डन रेडी है। अगर आप चाहें तो आप भी बना सकते हैं। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग काम है। अपने साथ अपने फैमिली मेम्बर्स को भी इंक्लूड करिए। अगर आपके पास ये किश्ती नहीं है तो आप किसी भी पॉट में या किसी भी टब में भी बना सकते हो। आप पॉट थोड़ा सा बड़ा लीजिएगा, तो पॉट में एक तरफ पानी रखिएगा और बाकी की साइड में आप प्लांट्स लगा दीजिएगा। और आप कोशिश करिएगा कि इस मिनी गार्डन को शेडेड एरिया में रखें, जिससे जब बर्ड्स आएंगी तो वो धूप में ना बैठ के छाई में बैठेंगे और छाई में बैठ के पानी पिएंगे। और जब आप शेडेड एरिया में गार्डन बनाओगे तो आपको कुछ ऐसे प्लांट्स रखने होंगे जो शेड लविंग हो, जैसे कि क्रोटॉन्स है, स्पाइडर प्लांट है, जीजी प्लांट है। आप इन तरीके के प्लांट्स को रखिएगा। इस मिनी गार्डन में एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो प्लेट है ना उसे गंदे मत होने दीजिएगा। रोज़ इसका पानी बदलिएगा, प्लेट को साफ रखिएगा, वरना इसमें ग्रीन कलर की काई जमने लगेगी और इंसेक्ट्स होने लगेंगे। और दूसरी चीज़, प्लांट्स की केयर वैसे ही करनी है जैसे बाकी सारे प्लांट्स की केयर होती है। मैं अपने प्लांट्स में मंथ में एक बार कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ, तो मैं इनको भी दूँगी। और ये एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है। अगर अभी आपके घर में बर्ड्स नहीं आती हैं तो हो सकता है इसको लगाने के 15 दिन, 20 दिन या 1 महीने बाद बर्ड्स आएँ, लेकिन ज़रूर आएंगी। वो एक बार देखेंगे कि पानी है, फिर वो धीरे धीरे आने लगेंगी। सो दिस वॉज ऑल अबाउट मिनी गार्डन फॉर बर्ड्स। और अब मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग बात बताने जा रही हूँ। इस टाइम मुझसे एक क्वेश्चन बहुत पूछा जा रहा है कि कौन से प्लांट्स हैं जो ऑक्सीजन गिविंग हैं। जितने भी प्लांट्स हैं वो सारे ऑक्सीजन देते हैं, क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस करते हैं और उसमें ऑक्सीजन निकलती है। लेकिन बात ये है कि हम सारे प्लांट्स को अपने घर के अंदर नहीं रख सकते हैं, क्योंकि घर के अंदर वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो मैं कुछ ऐसे प्लांट्स के नाम बताने जा रही हूँ जिनको आप अपने घर में रख सकते हो। अगर आपका घर एयर टाइट रहता है, आप बिल्कुल घर बंद करके रखते हो, तो भी इन प्लांट्स को घर में रखने से सफोकेशन नहीं होगी, क्योंकि हमारे घरों में जो पेंट होता है, जो फर्नीचर होता है, उसमें वार्निश लगती है या जितने भी केमिकल्स हैं जो हार्मफुल हैं, उन केमिकल्स को भी ये एब्जॉर्ब करते हैं ये प्लांट्स। तो ये प्लांट्स हैं एरेका पाम, स्पाइडर प्लांट, जीजी प्लांट, डम केन, स्नेक प्लांट, एलोवेरा, मनी प्लांट, पीस लिली। ये सब मोस्ट कॉमन ऐसे प्लांट्स हैं जो आपके घर को लाइवली रखते हैं।
तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप ये प्लांट्स अपने घर में ज़रूर रखिए। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर करिएगा। मैं फिर मिलूँगी एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। टेक केयर, बाय बाय।